हेलो भाई, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद हुआ सब कोई बढ़िया होंगे। तो हमारी अल्टो को हो चुका है पूरा 30 दिन कवर करके रखे हुए। तो आज हम लोग करने वाले हैं अल्टो को स्टार्ट। सबसे पहले हटाते हैं कवर। और सबसे बड़ा प्लस पॉइंट ये है कि हमने हमारी बैटरी के टर्मिनल को डिस्कनेक्ट कर दिया था निगेटिव वाले को। तो पहले ओपन करते हैं गेट, देखते हैं कहीं अंदर चूहा ने कुछ डैमेज तो नहीं किया है। तो उसके बाद अंदर गेट बंद करने का इतना ज़्यादा गर्मी था यार, अजीब लग रहा है। बाहर 40 डिग्री सेल्सियस था, अंदर लग रहा था 50 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर पहुँच चुका है। जो उसका टर्मिनल है उसको बढ़िया से टाइट करते हैं। बैटरी के टर्मिनल को टाइट करने के लिए ज़रूरत पड़ता है 10 नंबर का स्पैनर, डाई रिंच या फिर टी रिंच से हम लोग उसे अच्छा से कस सकते हैं। हाँ, घर के सामने गाड़ी लगाने का सबसे बड़ा दुख यही होता है, जब भी कवर से ढको और कुछ दिनों के बाद जब भी कवर हटाओ तो बहुत यार गंदा हो जाती है, क्योंकि डस्ट जो है वो तो घुस ही जाता है कवर के अंदर। कितना भी कवर करके रखे लेकिन उससे कोई फ़र्क पड़ता है नहीं डस्ट को। और अगर गलती से बारिश हो गया तब तो उस डस्ट के ऊपर लगता है कीचड़ बन जाता है गाड़ी के ऊपर। थोड़ी चीज़ होता है, डिपस्टिक निकाल के एक बार चेक कर लेना मोबिल का लेवल। फर्स्ट टाइम निकाल के उसको कपड़ा से पहले पोंछ देना है, फिर उसका डिपस्टिक को अंदर डालना है और फिर एक 3-4 सेकंड छोड़ देना है अंदर में। और फिर निकाल के तब देखना है मोबिल का लेवल मैक्सिमम पे है या फिर मिनिमम पे है। कुछ गाड़ियों में मैक्स मिनिमम लिखा रहता है, पर इसमें 2 डॉट रहता है। अगर नीचे वाले डॉट के अगर नीचे चला गया था वो लो पे चला गया है, और अगर ऊपर में जो छोटा सा एक डॉट छेद टाइप का दिया है अगर उसके ऊपर है तो मोबिल आपका अभी फुल है। और सर्विस के बाद ये गाड़ी कितना 2500 से 3000 चली ही है अभी, मतलब 2000 बाकी है इसका। फिर कूलेंट का लेवल चेक कर लेते हैं, ब्रेक ऑयल चेक कर लेते हैं। और कूलेंट लास्ट टाइम टॉप अप हुआ था तो डर था कहीं लेवल नीचे चला गया होगा, इसलिए मैंने मेन कैप खोल के चेक कर लिया। और याद रखिएगा, कभी भी गर्म गाड़ी का ये कूलेंट का ढक्कन ना हटाए, नहीं तो हाथ मुंह सब चीज़ जल सकता है, क्योंकि गैस बना हुआ रहता है अंदर में।
40 कर दीजिएगा, स्टेपनी निकलता नहीं है। 32। अच्छा, गाड़ी खड़ा रहेगा फिर 25-30 तो क्या किया जाए? 40-40 सब में कर दीजिए। एक बात तो सही, अल्टो में एसी ऑन करते लगता है पावर लैग ज़्यादा हो जाता है। ये एसी ऑफ किया और ये भागना शुरू कर दिया। ये अल्टो का बहुत पुराना आदत है, आदत नहीं कह सकते। अब 800 सीसी के इंजन पे अब एसी चलाएंगे तो ये तो होना तय है, पावर ड्रॉप तो होगा ही। अब चलते हैं घर के तरफ। अब मोतिहारी में या फिर ऑल ओवर इंडिया में तेल का दाम तो बढ़ा है। मोतिहारी में पहले 106 रुपये था, अब 109 रुपये हो गया। लो, पेट्रोल और बढ़ गया, डीजल महंगा है ही। एक समय था जब डीजल और पेट्रोल में एक अच्छा सा गैप हुआ करता था, तब आदमी सोचता था पेट्रोल गाड़ी ना लेके डीजल गाड़ी आदमी ले ले, तो उस समय खर्चा निकल जाता था क्योंकि डीजल सस्ता हुआ करता था। पर आज के डेट में इतना महंगा हो चुका है, दोनों हल्का फुल्का का पड़ गया। ये फ़र्क पड़ता है, यहाँ पे 93 रुपये पहले था डीजल और 106 रुपये था पेट्रोल। पर आज के डेट में 96 डीजल हो चुका है और 109 पेट्रोल हो चुका है मोतिहारी बिहार में। अब CNG भी यहाँ उतना सस्ता है नहीं, वो भी 90 के आसपास में है मोतिहारी में। तब आदमी करे तो करे क्या? लोकल में आदमी चलाए कार से गर्मी के टाइम में तो माइलेज भूल ही जाओ। अल्टो जैसा गाड़ी भी 14-15 से ऊपर देगा नहीं एसी के साथ। और बाइक से घूमो तो फिर दिन में निकल नहीं सकते हो, धूप इतना है।